running. Running late today. Actually, shifting चालू है ना घर में. अच्छा. इसलिए आई मैं थोड़ा एमएस गया था जो सुंदर तो बाकी से. No problem. अरे. So design thinking. Okay. So what is design thinking to start with? So there is a process where it is further divided into sub process, but to start with, these are the four main things that comprise entire UI UX process. Okay. So what is that? So we'll first start with the empathize state, empathize. The first point in design thinking is empathize. Okay, so what is empathize? What is the literal meaning of it? Ki aap kisi ko samjhoge, you understand someone, correct? You listen to someone, okay? And then you talk to them, you tell them that this is the way it should be, this is the way it should not be, correct? So you empathize something, you understand their positive points, negative points, and then you come out with the solution. You don't just lecture like that. Aap usse thopoge nahi kisi pe ki bhai aisa aisa hi hai, theek hai? So empathize mein hum kya karenge? Hamare case mein it is understanding the user, theek hai? It is understanding the business, both. So the moment you start understanding someone, you are empathizing. Okay? So you empathize the user, and to a certain extent you also empathize the business. Okay? Now the second point is define. So what is define? That you gather insights through research, through competitive analysis, through user research, general research. Correct, and then you start to lay out the foundation that this is what will give the output to the business, this is what users will need more, okay, compared to what they have currently or what the business is thinking about. So the second point is define. So you build out the entire strategy, you build out, you know, all the wireframe structure and everything, okay? And then comes third stage, that is ideate. Third stage is ideate, where you brainstorm internally with your fellow designers, and if you are working alone, right? So then in that case you see as to what other designers are doing, what different platforms in the same domain have come up with, right? You see references, you start ideating over it. So the first is you lay the foundation, define the foundation. Second is, third is you start ideating. When you start ideating it, that is where you actually start, you know, defining the color palette, the fonts, the illustrations, everything, correct? And then the fourth one comes, that is the prototype. Where actual working prototype is laid out. Okay? Users can use it, click it, experience it. That is the prototyping phase, where user can use it. So here you understand the user in the first stage. Second is you lay out the foundation. Third is you ideate, you design. Fourth is you prototype it. And then finally, you test it. You give out to the users, actual users. Okay? And then you do the testing.
where you come to know that yes, this is what my thought process was, but users are not using accordingly. Else, this was my thought process and user are actually performing in the similar way. Correct? So that is what is the testing phase. And then finally, once you have done with the testing and everything is done, the last and the final stage of design thinking is iterate, where if there are any feedbacks, you rework on them, you change that, you enhance that, you update that. That is the iterate part. Okay. So these 6 steps define a product cycle, a design thinking process, where first you empathize, you define, you ideate, you prototype, you test that whatever has been done in the top 4, is it making sense to the user? And then if it's not, then you reiterate. Clear? So this is the core of design thinking. So jitne bhi products hote hain, jitne bhi platforms hote hain, they work on this pattern. They work on this pattern. Wo pehle dekhte hain user ko requirement hai ke nahi hai. Hai na? Idea validation hota hai. फिर यूएक्स डिजाइनर होता है, वो बात करता है यूजर से, सर्वे करता है, इंटरव्यूज लेता है, यूजर की अंडरस्टैंडिंग लेता है ना? देन कम्स द डिफाइनिंग फेज, कि आप डिफाइन करते हो, चलो ठीक है, ये अभी यूजर की रिक्वायरमेंट है, ये नीड है, दिस इज द कोर फीचर दैट आई विल प्रोवाइड, आई डिफाइन इट, है ना? फेज वाइज डिफाइन करेंगे कि दिस इज द फेज 1, उसमें इतना फीचर्स देंगे, फेज 2 इसमें इतना फीचर्स, फेज 3 इसमें इतना फीचर, सॉरी, राइट? सो दिस इज हाउ the defined stage ones. Then come the ideate phase, जहाँ पर आप actual design बनाओगे, उस पे थोड़ा बहुत क्या बोलते हैं ना, thought process डालोगे कि इसको और intuitive कैसे बना सकते हैं, creative कैसे बना सकते हैं. Then comes prototype, कि वो बनने के बाद आप उसको end to end पूरा user को देते हो. पहले आप internally prototype बना के internally test करते हो. And then वो हो जाने के बाद, then you start ahead to the next, which is a test phase, where you give it to the users. Directly to the users, correct? So जब users फिर अपने feedback देगा, user अपने input देगा, उसके बाद you get start to iterate. So this is the entire journey. So जब product बन जाता है एक बार, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद यहाँ से शुरू होता है. आप उसको test, users जब test कर रहे हैं उसको, हम test कर रहे हैं उसको, उसके बाद जो feedback आएगा, you iterate. वापस आप पूरा base one पे नहीं जाओगे. वापस पूरा बेस वन पे नहीं जाऊंगा, करेक्ट? सो दैट इज व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट, जो नया प्रोडक्ट आ रहा है, इट शुड गो फ्रॉम दिस प्रोसेस, ठीक है? इट शुड गो फ्रॉम दिस प्रोसेस. एक बार प्रोडक्ट बन गया, उसके बाद आपका प्रोटोटाइप आइडिएशन बार बार नहीं होगा, उसमें आइडिएशन फेज में ही होगा कि ऑलरेडी जो बनाया है उसको एनहांस कैसे करेंगे. अनलेस आप पूरा कंप्लीट रिवैम कर रहे हो, तो कंप्लीट रिवैम कर रहे हो तो फिर आप वापस यहाँ से शुरू कर सकते हो, ठीक है? So this is the design thinking process. Okay? Yeah. So, koi doubts, koi question? Yeah, bhi aaye hain, just to reiterate myself again. So empathize is when you understand the user. When you understand the user requirements. Yeah, unka jo thought process hai. That is empathize stage. Jahan par aap user aur business ki understanding lete hain. कि यूजर को क्या चाहिए, बिजनेस को क्या चाहिए. देन कम्स डिफाइनिंग, वेयर यू डिफाइन व्हाट इज द फीचर, व्हाट इज द प्रोसेस दैट आई विल फॉलो, व्हाट आर द स्टेजेस ऑफ द और द फेजेस ऑफ द प्लेटफॉर्म और द ऐप. ठीक है, यू डिफाइन दैट कि फर्स्ट फेज में मैं इतने फीचर्स दूंगा, सेकंड फीचर्स फेज में इतने फीचर्स दूंगा. थर्ड इज द आइडिया, वेयर यू डिस्कस इंटरनली, यू डिजाइन इंटरनली. ठीक है, आप वायर फ्रेम करोगे, जो भी डिजाइन करोगे, एवरीथिंग इज पार्ट ऑफ आइडिएट फेज. देन कम्स प्रोटोटाइप, जो एक्चुअल आप यूजर को ऐप दे सकते हो या वेबसाइट दे सकते हो टू यूज, दैट इज द प्रोटोटाइपिंग फेज, जहां पर आप फाइनल जो उनको पूरा क्लिकेबल एंड टू एंड जो जो जर्नी दोगे, करेक्ट? दैट इज द प्रोटोटाइप, जो हम फिग्मा में भी बनाते हैं प्रोटोटाइप. एंड देन फाइनली द टेस्टिंग, जो आप यूजर से एक्चुअली उसको यूज करवा के टेस्ट करोगे. So, जब आप यूजर से टेस्ट करवाओगे, यू विल गेट सम फीडबैक्स कि ये ठीक लग रहा है, इसमें टाइम लग रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा है ना? वो फिर आप फाइनली आइट्रेट फेज में जाके उसको एनहांस करो. ठीक है, सो दिस इज द एंटायर प्रोडक्ट साइकिल और द डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस. क्लियर?
डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस. सो ये इंटरव्यूज में भी पूछा जाता है कि व्हाट इज अ डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस. सो यू हैव टू जॉट डाउन दिस 6 मंथ्स कि दिस इज अ डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस और हर एक इसमें क्या होता है. ठीक है. So, last week में we discussed what is UI UX. ठीक है. We discussed कि क्या उसके importance है, कहाँ पर उसका implementation है and everything. Correct? So, आज what we'll see is what exactly is UX and at the same time we'll also see at the same time we'll also see as to what is user research. Clear? So so first see, let's again go through what is UX. User experience. अब what are the different stages of it? So first is user research. It also has general research. सब research का ही part है. ठीक है. We have competitive analysis. We have journey mapping. Sorry. We have user personas. We have journeys. We have information architecture. Then we have the wireframes. So UX is divided into these 7 parts. Okay, 6 parts. User research, general research will combine, and in fact even competitive analysis. Okay. So what is research now? What is research? And design thinking में देखें, so this is all part of defining and ideating phase, mostly defining phase. So what is research? So जैसे last time we saw कि there are different types of clients that may approach us or different types of projects to be precise. एक होगा existing वाला, जिसके पास existing website, mobile app, platform है, ठीक है? एक होगा न्यू, जिसका बिजनेस शायद पुराना होगा बट उसके पास ऐप वेबसाइट शायद नहीं है. सो वी आर बिल्डिंग दैट न्यू. और एक होगा न्यू आइडिया ऑल टुगेदर. करेक्ट. न्यू आइडिया ऑल टुगेदर जो एग्जिस्ट नहीं करता है मार्केट में. द
तो वैसा कुछ बनाना है तो उसके लिए कैसा रिसर्च की जाएगी. सो लेट सी द फर्स्ट वन, एग्जिस्टिंग वन. एग्जिस्टिंग वन के लिए रिसर्च कैसे होती है, ठीक है. सो एग्जिस्टिंग के लिए देर आर फ्यू फैक्टर्स. सो हम इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले एग्जिस्टिंग रिसर्च में क्लाइंट ने, क्लाइंट की मान लो अगर वेबसाइट है, पहले हम आते हैं वेबसाइट, ठीक है. सो सबसे पहले हम क्लाइंट से क्या पूछेंगे कि आपका एग्जिस्टिंग जो वेबसाइट है, डू वी हैव द गूगल एनालिटिक्स डेटा फॉर दैट. क्या पूछेंगे, डू वी हैव द गूगल एनालिटिक्स डेटा. व्हाई, उससे हमको पता चलेगा कि करंट वेबसाइट पे एक तो कितने यूजर्स आ रहे हैं, ठीक है. दूसरा पता चलेगा जो यूजर्स आ रहे हैं वो कौन से पेज पे ज्यादा विजिट कर रहे हैं, ठीक है. तीसरा पता चलेगा कितना टाइम स्पेंड कर रहे हैं वेबसाइट पे और उस पर्टिकुलर पेज पे. चौथा ये चीज पता चलेगी कौन से पेज पे सबसे पहले लैंड हो रहे हैं, गूगल से या किसी से भी. इज इट द वेबसाइट, इज इट द होम पेज, इज इट सम अदर लैंडिंग पेज, इज इट द कॉन्टेक्ट अस पेज, अबाउट अस पेज, क्या, करेक्ट. सो दैट इज द फोर्थ थिंग दैट विल कम टू नो, ओके, ऑन व्हिच पेज दे आर लैंडिंग मोस्ट. फिफ्थ हमको ये पता चलेगा कि कन्वर्जन हो रहा है कि नहीं हो रहा है. आर दे गोइंग टू द फॉर्म, आर दे कॉलिंग, आर दे राइटिंग एज एन ईमेल, करेक्ट. सो वो पता चलेगा हमको गूगल एनालिटिक्स से कि इफ दे आर स्पेंडिंग टाइम देर आर हाई चांसेस दैट दे विल कन्वर्ट, एंड इफ दे आर नॉट स्पेंडिंग टाइम तो पता चल जाएगा कि कुछ गड़बड़ है. कोई होम पेज पे आके ही निकल रहा है, कॉन्टेक्ट अस पे नहीं जा रहा है. कोई होम पेज पे आ रहा है लेकिन वो स्क्रोल ही नहीं कर रहा है, ठीक है. सो ये एग्जिस्टिंग हमको पता चलेगा, ठीक है. देयर इज वन मोर टूल जो वेबसाइट और ऐप दोनों के लिए यूज होगा. अब गूगल एनालिटिक्स हम ऐप के लिए यूज नहीं कर सकते, कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन उसमें डेटा आपको अलग मिलेगा, उसमें आपको फ्लो मिलेगा. कैसे, कि जब यूजर होम पेज पे आ रहा है या लॉग इन करके जब अंदर जा रहा है तो वहां से वो कौन सी दूसरी स्क्रीन पे लैंड हो रहा है उतना पता चलेगा, ठीक है. इफ यू इंटीग्रेट गूगल एनालिटिक्स ऑन मोबाइल ऐप, ठीक है. ऐप में अगर हम आते हैं सो देयर इज वन मोर टूल कॉल्ड एज हीट मैप. क्या है, हीट मैप. अब हीट मैप क्या करता है, आपकी जो स्क्रीन है, ठीक है, उसको वो रिकॉर्ड करता है. सिर्फ ऐप की स्क्रीन, ऐसा पूरे मोबाइल का नहीं. जब आप ऐप पे आते हो इट स्टार्ट्स रिकॉर्डिंग और वो ये नोट करता है द मोमेंट यू स्टार्ट द ऐप, ठीक है. फर्स्ट जो आपका स्प्लैश स्क्रीन आएगा, फर्स्ट स्क्रीन, वहां से जैसे ही आप ऐप चालू करते हो वो रिकॉर्डिंग शुरू करता है वो सेशन की, और वो नोट करता है आपने कहां पर क्लिक किया, आपने कहां स्क्रॉल किया, आप कौन से सेक्शन पे ज्यादा होल्ड कर रहे हो, आप कहां पर स्क्रॉल कर रहे हो, कहां पर आपका थंब रख के स्क्रॉल कर रहे हो आप, राइट, वो भी पता चलता है. ऐसे नहीं रैंडम, कहां पर आपने स्क्रॉल किया वो भी पता चलता है ना. सो हीट मैप से वी गेट अ लॉट ऑफ हेल्प टू अंडरस्टैंड द यूजर्स बिहेवियर. वी अंडरस्टैंड यूजर्स बिहेवियर कि एक्चुअल में, जैसे मान लो आई गिव यू एन एग्जांपल, आई एम वर्किंग फॉर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, ठीक है. अब उनका जो ऐप है, मोबाइल ऐप है, ठीक है, उसमें देयर आर लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ थिंग. सो बिजनेस बोलता है कि नहीं हमको ये दिखाना है ताकि नया यूजर आएगा तो वहां से बाय करेगा. व्हेन वी एक्चुअली सॉ द हीट मैप्स वी रियलाइज्ड दैट वहां पे कोई भी उनके बाकी के प्रोडक्ट्स एक्सप्लोर करता ही नहीं है. एवरीवन दैट इज लैंडिंग ऑन द ऐप इज देयर एग्जिस्टिंग यूजर एंड नॉट अ न्यू यूजर, करेक्ट. तो हर किसी को लॉग इन ही करना है. सो देन देयर इज नो पॉइंट इन गिविंग ऑल दोस डेटा टू एक्सप्लोर, क्योंकि कोई कर ही नहीं रहा ना एक्सप्लोर. सब लोग वेबसाइट से एक्सप्लोर करके आ रहे हैं, सब लोग वेबसाइट से एक्सप्लोर करके ऑलरेडी आ रहे हैं. यू आर दे आर लॉगिंग इन बिकॉज दे आर एग्जिस्टिंग कस्टमर, ठीक है. सो हीट मैप से वो पता चला. वरना कैसा था, इट वॉज जस्ट एन अजम्पशन कि हाँ यूजर आके एक्सप्लोर कर रहे हैं पर एक्सप्लोर कर ही नहीं रहे, वो हीट मैप से क्लियर हो गया.
सो वेबसाइट ऐप एंड दिस ऑल्सो गोज टू हीट मैप्स, हम इसमें भी डाल सकते हैं बाय द वे वेबसाइट में, और जो हमारे वेब ऐप होते हैं, और वेब ऐप किसको बोलते हैं, जैसे आपके टास्क मैनेजमेंट ऐप हो गए, डैशबोर्ड्स हो गए, एडमिन पैनल हो गए, है ना, उसको हम वेब ऐप बोलते हैं, उसको हम वेब ऐप बोलते हैं, ठीक है। उसमें भी आप ये सारी चीजें देख सकते हैं। तो अगर हमारे पास कोई क्लाइंट आता है, वो बोलता है मेरे पास स्टॉक मैनेजमेंट का एक ऐप है वेब पे, जैसे ग्रो, जीरोधा वगैरह है ना, वो आप इस पे भी यूज कर सकते हो वेब पे, नॉट ओनली एन ऐप। सो उसका जो लॉगिन के बाद वाला जो भी पार्ट है, उसको हम क्या बोलते हैं, वेब ऐप, क्या बोलते हैं, वेब ऐप, ठीक है। सो एग्जिस्टिंग अगर आपका कोई क्लाइंट है या वेबसाइट या प्रोजेक्ट है, सो दीज आर द फर्स्ट टू थिंग्स दैट यू आस्क। अगर उसके पास के एम्बेडेड नहीं है, तब क्या करोगे, है ना, कुछ नहीं। इन दैट केस यू विल यूज योर एक्सपर्टीज एंड यू विल फर्स्ट गो थ्रू देयर सिस्टम, जो भी है वेबसाइट ऐप वेब ऐप, आप खुद गो थ्रू करोगे उसको, एंड यू विल सी इट फ्रॉम यूएक्स पर्सपेक्टिव एंड यूजर्स पर्सपेक्टिव। तो सबसे पहले आप यूजर पर्सपेक्टिव से देखोगे कि एज ए यूजर आपको इसमें क्या प्रॉब्लम लग रही है, भूल जाओ थोड़ी देर के लिए आप यूएक्स डिजाइनर हो, ठीक है, और एज ए यूजर ऐप को या वेबसाइट को देखो। आई विल कॉल इट एज प्लेटफॉर्म, तो उसमें तीनों कंसिडर हो गए, ठीक है, आई वॉन्ट रिपीट वेबसाइट ऐप वेब ऐप अगेन एंड अगेन, मैं प्लेटफॉर्म बोलूंगा, ठीक है। सो आप वो प्लेटफॉर्म यूज करोगे एज ए यूजर, कि एज ए यूजर मुझे इसमें क्या प्रॉब्लम लग रही है, यू विल राइट इट डाउन, ठीक है। अब सेकेंड पॉइंट, आप उसको एज यूएक्स डिजाइनर देखोगे, जहां पर आप देखोगे कि ये फॉन्ट पढ़ने में नहीं आ रहा है, करेक्ट, फॉन्ट की हायरार्की सही नहीं है, इस पे तो मेरा ध्यान ही नहीं गया, वो ये क्लिक भी होता है मुझे पता ही नहीं चला, है ना। सो ये सारे पॉइंट्स यूजर नहीं बताएगा, ये सारे पॉइंट्स यूएक्स डिजाइनर बताएगा। सो फर्स्ट एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म के लिए ये दो चीज, एंड यू योरसेल्फ विल टेस्ट इट, ठीक है। अब थर्ड जो चीज हम करेंगे वो क्या होगी, सो वो होगा कॉम्पिटिटिव एनालिसिस। क्यों? क्योंकि इट इज इजियर टू फर्स्ट लुक एट द कॉम्पिटिशन, कि सेम डोमेन में आपके कॉम्पिटिटर्स क्या कर रहे हैं, करेक्ट। सो आप क्या करोगे, आप देखोगे बाकी सिमिलर वेबसाइट्स के, वो लोग क्या डिजाइन किया है उन्होंने, उनका क्या नेविगेशन है, उनका क्या फ्लो है, उनकी क्या जर्नी है, आप वो सब देखोगे, ठीक है। एंड उसके कुछ पॉइंटर्स है कॉम्पिटिटिव एनालिसिस के, कि कौन से पॉइंट्स पे यू हैव टू एनालाइज है, ठीक है। जैसे अगर कंटेंट हो गया, इंफोग्राफिक्स हो गए, पेज लेंथ हो गई, नेविगेशन हो गया, तो वो सारे फैक्टर्स देख के यू हैव टू डू द कॉम्पिटिटिव एनालिसिस, वो हम करेंगे आगे। अभी आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग व्हाट ऑल पार्ट्स आर कवर्ड इन रिसर्च, ठीक है। अब एक और पार्ट है विच इज जनरल रिसर्च, जो कॉम्पिटिटिव एनालिसिस है, इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ जनरल रिसर्च ओनली। सो आप कुछ डेटा, कुछ स्टैट्स निकालोगे, ठीक है, किसके रिगार्डिंग, तो उस पर्टिकुलर डोमेन के रिगार्डिंग। मान लो कि एक इन्वेस्टमेंट ऐप है, सो यू विल फाइंड आउट सम डेटा ऑनलाइन, जनरल डेटा जो रेडिली अवेलेबल होगा, कि कितने एक्चुअल यूजर्स है इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म के लिए, ठीक है। फिर उसमें आप फर्दर और ड्रिल डाउन करोगे, कितने यूजर्स ऐप यूज करता है, कितने यूजर्स वेबसाइट यूज करता है या वेब ऐप यूज करता है, ठीक है, कितने यूजर्स है उसमें, यू विल डिफाइन द टारगेट ऑडियंस है, कि कितने एज रेंज के यूजर्स है। सो मान लो 24 से 30 एक एज रेंज मिलेगा आपको, एक होगा 31 to 40, एक होगा 40 to 64। सो तीनों जो रेंज है, वो तीनों के ऐप यूज करने के रीजंस अलग है। जो 24 टू 30 है, ठीक है, दे विल बी वेरी एग्रेसिव, वेरी एक्सपेक्टिंग, दे वुड बी एक्सपेक्टिंग वेरी हाई रिटर्न्स। सो उनका पोर्टफोलियो, उनका ट्रांजैक्शन सब वैसे ही होगा, दे विल डील इन स्टॉक्स, दे विल डील इन ट्रेडिंग ऑप्शंस एटसेट्रा। वेयर इज जो 31 से 40 है,
वो थोड़ा उसको डल डाउन करेंगे, वो म्यूचुअल फंड्स में भी थोड़े पैसे डालेंगे, वो थोड़ा गोल्ड में भी डालेंगे, थोड़े बॉन्ड्स में भी डालेंगे, है ना। और जो लास्ट वाला है वो स्टॉक में डालेंगे ही, जो ऑलरेडी पहले डाल चुके हैं वो ठीक है, बट दे वोंट एड मोर मनी इन स्टॉक्स, रादर दे वुड एड इन म्यूचुअल फंड्स, गोल्ड्स, बॉन्ड्स, क्योंकि वहां पर रिस्क कम है। सो डिपेंडिंग ऑन देयर एज ग्रुप यू विल अगेन फाइंड आउट दैट थ्री डिफरेंट एज रेंजेस आर परफॉर्मिंग डिफरेंट वेज, करेक्ट। सो ये हमारा पार्ट ऑफ जनरल रिसर्च हो जाएगा, जहां को कुछ परसेंटेजेस मिलेंगे, एज रेंज मिलेगी, वो सब। सो दैट विल बी पार्ट ऑफ योर रिसर्च, कि आप एक्चुअली यूजर्स को तो समझो, आप रैंडमली जाके नहीं बोल सकते हो कि हाँ यूजर आएगा और ऐसा करेगा, क्यों करेगा, बिकॉज दिस इज द रीजन, दिस इज द स्टैट, क्योंकि जब हम प्लेटफॉर्म बनाएंगे इट वुड बी फॉर ऑल द यूजर्स, नॉट फॉर वन यूजर, है ना। सो फर्स्ट इज द डेटा, द स्टैट्स फ्रॉम द एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म, सेकेंड इज वी आर सेल्फ विल चेक इट एज ए यूजर एज यूएक्स डिजाइनर्स, थर्ड विल डू द कॉम्पिटेटिव एनालिसिस एंड फोर्थ विल डू द जनरल रिसर्च, ठीक है, विल डू द जनरल रिसर्च। अब इसके बाद आता है यूजर पर्सोना। अब हमने जो टारगेट ऑडियंस और वो सब जो किया करें, उसके बाद फिर हम उसको यूजर पर्सोना डिफाइन करेंगे कि एक्चुअल अगर मान लो कि एक यूजर है दृष्टि, ठीक है, सो उसका क्या पर्सोना है, उसका एज क्या है, उसका डेमोग्राफिक्स क्या है, लोकेशन क्या है, ठीक है, कौन सी सिटी से बिलोंग करती है, फिर उसका प्रोफाइल क्या है, सो शी इज फ्रॉम आर्ट बैकग्राउंड, ठीक है, सो उसका थॉट प्रोसेस अलग होगा, ही इज फ्रॉम अकाउंट्स बैकग्राउंड, आत्मीय, सो उसका थॉट प्रोसेस अलग होगा, करेक्ट। सो यू हैव टू डिफाइन दोस पर्सोनास, कि उसका प्रोफाइल क्या है एंड व्हाट आर द पेन पॉइंट्स करंटली एंड व्हाट आर द गोल्स। सो अगर इन्वेस्टमेंट पे आते हैं, सो पेन पॉइंट्स क्या है, नो नॉलेज ऑफ इन्वेस्टमेंट, दैट इज द फर्स्ट पेन पॉइंट, इट इज शी फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट। गोल्स क्या है, शी वॉन्ट्स टू इन्वेस्ट मनी, शी वॉन्ट्स टू लर्न इन्वेस्टमेंट, ठीक है। सो हमारे ऐप इसको कैसे हेल्प कर सकता है वो हम वहां पर डिफाइन करेंगे, हाउ कैन वी हेल्प। सो दीज आर फ्यू फैक्टर्स पार्ट ऑफ द पर्सोनास। वैसे ही आत्मीय के लिए अलग होगा, ही नोज व्हाट इज इन्वेस्टमेंट, करेक्ट, ही वॉन्ट्स सम मोर डेटा सो दैट ही कैन एनहांस हिज इन्वेस्टमेंट, करेक्ट, ही वॉन्ट्स टू एड हिज investment details from other broker to this particular app so that he can manage from manage everything from one place. So we will define the user personas. जब user persona define होता है ना, तो clear picture आती है कि अच्छा this is what we have to design or deliver. क्योंकि जब user पता है ना आपका, आप किसके लिए बना रहे हो, तो mind में ना automatic एक image आ जाती है, हाँ इसको तो ऐसे ही चाहिए, इसको ऐसे ही चाहिए, है ना। सो दैट इज व्हाई रिसर्च फेज इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। रिसर्च से वी विल एक्चुअली डिफाइन कि प्लेटफॉर्म कैसा होना चाहिए या प्लेटफॉर्म पे क्या चीजें होनी चाहिए, है ना। सो दिस वाज अबाउट द एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट, व्हाट इफ इट इज अ न्यू प्रोजेक्ट। सो ये फर्स्ट चीज, दो चीजें तो होगी नहीं, क्योंकि वेबसाइट या कोई प्लेटफॉर्म ही नहीं है, सो गूगल एनालिटिक्स, हीट मैप वगैरह तो होगा ही नहीं, करेक्ट। फिर क्या करोगे आप डायरेक्टली कॉम्पिटिटिव रिसर्च और जनरल रिसर्च पे जंप करोगे, ठीक है। यहाँ पर कॉम्पिटिशन क्या कर रहा है और जनरल फीडबैक क्या है, क्लियर। एक और चीज है जो यूजर रिसर्च में आती है, विच इज सर्वेज एंड इंटरव्यूज। अब ये एग्जिस्टिंग के लिए भी कर सकते हो आप, और न्यू के लिए भी कर सकते हो, न्यू आइडिया के लिए भी कर सकते हो, और करना भी चाहिए। दिस इज द फर्स्ट स्टेप, यूजर सर्वेस एंड यूजर इंटरव्यूज। अब आप वो कैसे कंडक्ट करोगे, सो पहली बात तो यू विल क्रिएट क्वेश्चनेयर्स। यू विल क्रिएट क्वेश्चनेयर, ठीक है। अब वो क्वेश्चनेयर किसके रिलेटेड होगा, वो क्वेश्चनेयर ऐसा होगा कि यू गेट समथिंग आउट ऑफ इट एंड नॉट ओनली जस्ट टू आस्क। सो आप ऐसे क्वेश्चंस फॉर्म करोगे जहां पर आपको कुछ रिजल्ट मिलेगा अबाउट द प्रोडक्ट। सो मान लो कि
कि अगेन इन्वेस्टमेंट का ही ऐप है. सो यू विल आस्क सम क्वेश्चंस लाइक आर यू इन्वेस्टिंग, हाउ लॉन्ग आर यू इन्वेस्टिंग फॉर, ठीक है, व्हाट इज द प्रॉब्लम यू आर फेसिंग इन द करंट ब्रोकर, इफ यू वर टू डिजाइन एन ऐप व्हाट फीचर्स यू वुड लाइक टू हैव. सो यू विल गेट इनपुट्स फ्रॉम द यूजर्स, करेक्ट. मतलब इसका मतलब ये नहीं हम वही बना के दे दें, बट दिस इज टू मेक द रिसर्च स्ट्रॉन्ग इनफ कि हाँ इफ दिस इज वॉट द यूजर्स नीड देन वाई नॉट ट्वीक आर बिजनेस अ लिटिल बिट, ठीक है. सो इसलिए सर्विस हमको किसको भेजना है, तो आप अपने फ्रेंड सर्कल को भेज सकते हो, जो क्लाइंट है आप उनको भेज के बोल सकते हो कि आपके जो एग्जिस्टिंग यूजर्स हैं आप उनको भेजो, करेक्ट. सो आप वैसे सर्विस कंडक्ट कर सकते हो. इंटरव्यूज आप क्लाइंट के साथ कर सकते हो, जो क्लाइंट के एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है आप उनके साथ क्वेश्चंस पूछ सकते हो. एंड अगर आपको लगता है कि आपके सर्कल में कोई आइडियल टारगेट कस्टमर है फॉर दैट पर्टिकुलर डोमेन, तो आप उनसे भी इंटरव्यू ले सकते हो, ठीक है. इंटरव्यू में भी आप सिमिलर सॉर्ट ऑफ क्वेश्चंस रख सकते हो, बट इट वुड बी मोर कैजुअल कंपेयर टू अ सर्वे. सर्वे हमेशा छोटे आंसर्स हो तो ज्यादा प्रेफर है, आंसर इन ब्रीफ नहीं होने चाहिए, इट हैज टू बी वन वर्ड या मल्टीपल चॉइस ऑप्शन, दैट्स इट. सो यू गेट गुड स्टैट्स. सो इसको आप गूगल फॉर्म पे भी एग्जीक्यूट कर सकते हो. सो आपका जो जनरल रिसर्च और यूजर रिसर्च है वो इस पर भी डिपेंड करता है. सो अब हम जो सेकेंड जो बात कर रहे थे कि नया क्लाइंट है जिसका एग्जिस्टिंग कोई प्लेटफॉर्म नहीं है लेकिन उसका यूजर तो है ना, उसका यूजर तो है. सो भले आपके पास ये डेटा नहीं है गूगल एनालिटिक्स और हीट मैप का, बट यू कैन स्टिल कंडक्ट सर्वेज एंड इंटरव्यूज विद योर एग्जिस्टिंग यूजर्स, है ना. कि व्हाट इफ यू आर प्रोवाइडेड विद एन ऐप, विल यू बी हैप्पी, ऑफ कोर्स यस ही बोलेंगे. व्हाट फीचर्स वुड यू लाइक टू हैव, तो आप कुछ ऑप्शंस दे दो वो सिलेक्ट करके बता सकते हैं वैसे. सो फॉर अ न्यू यूजर जिसका कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, आप सबसे पहला स्टेप करोगे दैट इज सर्वेज एंड इंटरव्यूज, ठीक है. सर्वेज एंड इंटरव्यूज के बाद यू विल डू द जनरल रिसर्च, द कॉम्पिटिटिव एनालिसिस ऑफ कोर्स, एंड देन रेस्ट विल फॉलो, पर्सोना जर्नी एक्सेट्रा. अब एक और थर्ड वाला आ जाता है विच इज अ कंप्लीट न्यू आइडिया, उस केस में आप क्या करोगे, है ना. सो उस केस में भी आप सर्वे और इंटरव्यू लोगे लेकिन टू गेट some other inputs from the client. You won't say कि ऐसा एक आइडिया है आपको अच्छा लग रहा है क्या, वो हाँ ही बोलेगा हमेशा. Whereas you are supposed to make the conclusion of the interview and the survey such that fine, if these are the pain points, our app will give them the solution. So मान लो Uber है, जब Uber आया था तब Uber जैसा कोई था नहीं. So, उसका क्वेश्चन क्या पूछ सकते थे क्लाइंट से, डू यू फेस डिफिकल्टी इन फाइंडिंग अ कैब, यस, करेक्ट. हाउ ऑफन डू यू यूज अ कैब, यस. हाउ मच टाइम डू यू टेक टू हायर अ कैब, ठीक है. सो ये सारे जो क्वेश्चन है अगर इसका आंसर यूजर देगा, आइडियली इट शुड नॉट बी मोर देन 10 to 12 क्वेश्चन, आइडियली, ठीक है, उससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं होने चाहिए. सो अगर 10 to 12 वो सारे questions के बाद, if this is the conclusion, yes, we are having a service, जो आप app से ही cab book कर सकते हो, correct? So that would be end result for the interviews and surveys. क्योंकि user के ये सारे pain points है, our app is the solution. ये convey होना चाहिए, ठीक है? If the idea is new, and then general research जो है, उसमें आपको उसके आजू बाजू के कुछ स्टैट्स निकालने होंगे अगेन, कि करंटली जो हमको सर्वे से पेन पॉइंट्स पता चले हैं उसके रिगार्डिंग कुछ रिसर्च करनी होगी कि कितने कैब्स एक्चुअली रन कर रहे हैं, है ना. कितने कैब्स, मान लो चलो रिक्शा है तो मुंबई में कितने रिक्शा है, करेक्ट. कितने लोग ट्रैवल कर रहे हैं डेली रिक्शा में, आइडल फेयर क्या है, एवरेज फेयर क्या है. सो आपको पता चलेगा कि जब हमारा ऐप आएगा व्हाट शुड बी द प्राइस रेंज, व्हाट इज द टारगेट ऑडियंस, वो सब पता चलेगा, है ना. एंड देन इसमें कोई कॉम्पिटिटिव एनालिसिस तो होगा नहीं, लेकिन फिर भी आप कर सकते हो. किस केस में,
मान लो सेम उबर जैसा नहीं होगा, और कोई ट्रैवल का तो होगा है ना, तो ट्रैवल वाले का लुक एंड फील कैसा है, ट्रैवल वाले का फ्लो कैसा है, एक खाली एक आइडिया के लिए आप देख सकते हो। उसमें एज सच कोई कॉम्पिटेटिव एनालिसिस होगा नहीं, बट यू कैन जस्ट हैव अ सेंस ऑफ इट। ठीक है, सो दिस इज अबाउट द रिसर्च पार्ट। अब ये हम एक्चुअल में भी करेंगे, विल स्टार्ट विद द सर्वेज, विल स्टार्ट विद द इंटरव्यू क्वेश्चंस, विल ऑल्सो सी नेक्स्ट की गूगल एनालिटिक्स और हीट मैप कैसा दिखता है, क्या होता है उसमें। ठीक है, विल ऑल्सो चेक एज टू हाउ टू डू जनरल रिसर्च। हम एक प्रोजेक्ट लेके उसको इम्प्लीमेंट करेंगे, विल सी हाउ टू डू कॉम्पिटिटिव एनालिसिस एंड पर्सोनास हम और बाद में लेंगे। सो टू स्टार्ट विथ दिस रिसर्च अगेन, जस्ट अ सेकंड, अब किसने किसने फिग्मा के ट्यूटोरियल्स देख लिए? किसी ने भी नहीं देखे? एक दो, ओके, लैपटॉप लाए, वेरी गुड, लेट्स स्टार्ट विद फिग्मा दे फर्स्ट, क्योंकि ये सब हमको इंप्लीमेंट करना है फिग्मा पे। सो टू स्टार्ट विथ जस्ट ओपन अप फिग्मा एंड उसमें जितने भी एलिमेंट्स है, जैसे स्क्वायर, सर्कल, रेक्टेंगल, लाइन, करेक्ट, जस्ट एड फ्यू ऑफ डिफरेंट शेप्स। और जिसको फिग्मा आता है, जैसे मान लो आशीष को आता है, राइट, सो आप उसमें कुछ डिजाइन करते हैं। ठीक है, use design anything you like, क्या? और जिसको फिग्मा नहीं आता है, first start with shapes, so
all these elements like square, rectangle, line, text, circle, ठीक है, and इसके बाद इसमें इसकी properties के साथ थोड़ा time pass करो, जैसे उसका color, उसका stroke, उसमें थोड़े shadows डालो, just try, experience it, how Figma works, right? So ये सारे elements ही है main तो. आना माटे बनाओ मोबाइल ऐप नी लॉगिन स्क्रीन इंस्टाग्राम ना पेज फाइल में देख लॉगिन स्क्रीन બધા એલિમેન્ટ છે ને એને ટ્રાય કરો રેક્ટેન્ગલ લાઈન આ બધા ટ્રાય કરો ચેક કરો શું થાય છે સો અગર ફિગમા મે દેખો ગેસો તો ફર્સ્ટ ઇઝ અ રેક્ટેન્ગલ રાઈટ સો વો રેક્ટેન્ગલ હો જાને કે બાદ અગર સ્ક્વેર બનાના હે તો શિફ્ટ દબા કે ટ્રાય કે શિફ્ટ દબા કે નયા રેક્ટેન્ગલ નહીં નહીં નયા રેક્ટેન્ગલ बट सिंपल है वो सो अगर शिफ्ट दबा के करोगे तो स्क्वायर बनेगा एक्चुअल प्रोपोर्शन में बनेगा रेक्टेंगल बनाने तो रैंडम बनेगा ट्राई डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स सो इसलिए ट्यूटोरियल्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता चलेगा कि हाउ फिग्मा वर्क्स क्योंकि जितना भी हम एटलीस्ट जो यूजर रिसर्च स्टेज से भी शुरू करेंगे एवरीथिंग विल बी इंप्लीमेंटेड इन फिग्मा ओनली करेक्ट न्यू पेज हाँ सुन न्यू फाइल बना था बैक टू फाइल्स हाँ बैक टू फाइल्स न्यू ग्राफ
फ्री वर्जन में एक ही प्रोजेक्ट बना सकते हैं, उसमें एक ही फाइल, फिर पेड लेना पड़ता है। ड्राफ्ट में करोगे तो पेड की जरूरत नहीं है, एन नंबर ऑफ फाइल्स बना सकते हैं। सो वी विल वर्क इन ड्राफ्ट ओनली, क्योंकि हम कोई टीम में तो काम कर नहीं रहे। आपसे हर लेक्चर में वी विल बी यूजिंग फिग्मा, सो मेक श्योर कि फिग्मा की प्रैक्टिस करो रेगुलर बेसिस पे, वरना उसके बिना कुछ बना नहीं पाओगे। और वो जो ट्यूटोरियल है वो एकदम बेसिक ट्यूटोरियल है, कि जिसको नहीं आता है वो सीख जाए वैसे ही। सो आत्मीय भाई आप भी वो ट्राई करना ट्यूटोरियल्स, एक बार इस पे हैंड्स ऑन हो जाना, वरना फिर बना नहीं पाओगे। भले नॉलेज फिर कितना भी हो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाओगे, है ना? हो रहा है? अलग अलग खेप है ना, ऐसे एक के ऊपर एक करोगे तो दिखेगा नहीं ना, उसका कलर सबका कलर अलग अलग करता होता, सो दिखेंगे अलग अलग। थोड़े बाजू बाजू में प्लेस कर, जो साइज वाइज ये फिल, इस पे फिल पे क्लिक करें, यहाँ पे स्क्वायर पे क्लिक, इस पे क्लिक करो फिल पे, इस तरीके करो वापस, इस पे क्लिक करो वापस, इस पे ये बॉक्स है, हाँ यहाँ से कलर से सेलेक्ट करो। अगर सो इफ यू सी वो रेक्टेंगल में अलग अलग शेप्स है, सो अगर स्क्वायर बनाना है सो शिफ्ट दबा के ड्रैग करोगे तो स्क्वायर बनेगा, अगर ऐसे ही रैंडम ड्रैग करोगे तो रेक्टेंगल बनेगा, है ना? सो हर एक शेप को अलग अलग कलर दो, अलग अलग साइज दो। किसी में स्ट्रोक ट्राई करो, किसी में शैडो ट्राई करो, किसी में ब्लर ट्राई करो, कुछ कुछ अलग अलग एलिमेंट्स ट्राई करो फिग्मा के। अगर शेप्स हो जाते हैं फिर उसके बाद कुछ टेक्स्ट एलिमेंट डालो उसमें, फॉन्ट्स चेंज करो, फॉन्ट का वेट, फॉन्ट की साइज, try different elements. So next week से जो lecture होगा उसमें we will have projector only. So we'll be doing it live. So I'll also be doing live sessions here. So projector पे हम देखते जाएंगे. In 2 days I am not having access to projector. Next week से regular पे projector तो होगा.
So the major part now is Figma first. जिसका शेप से हो जाता है तो एज आई सेड टेक्स्ट वगैरह ट्राई करो ऐड करके अलग अलग फॉन्ट्स अलग फॉन्ट साइज फॉन्ट वेट सब अलग अलग So the rest of the lecture will work on Figma only, okay? And then फिर कल से will get started with the research. So we'll practice Figma for the next 30 minutes.